ये पहुंच चुकी है भाई हमारी सब्जी, और ये देख सकते हैं बिल्कुल गर्मा गर्म ये भिंडी मसाला जो है हमने थाली में लेआउट कर दिया है। और भाई अब देख सकते हैं, अब बहुत ही ज़बरदस्त लग रही है, दिखने में तो अच्छी लग रही है, खाने में देखते हैं कैसी होती है। और अब खास बात ये है कि खास बात ये है तो ये है भाई गर्मा गर्म पराठे। और विशेष मुद्दा ये है, मुद्दे की बात करते हैं तो मुद्दा ये है भाई कि अब भिंडी की सब्जी के साथ पराठे कौन खाता है यार। अब तुम ये बताओ, पराठे के साथ भिंडी की सब्जी कौन खाता है, या भिंडी की सब्जी के साथ पराठा कौन खाता है। अब हम तो करते हैं इसको शुरू, आप अपने जो खाता है भिंडी की सब्जी के साथ पराठा तो कमेंट में जरूर